السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون فعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال كنا في زمن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا نعدل بأبي بكر أحدا ثم عمر ثم عثمان ثم نترك أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا نفاضل بينهم رواه البخاري قابل صد احترام سامعین گرامی تاریخ اسلامی کی اگر ورگردانی کی جائے اسلامی ہیروز کی اگر فہرست مرتب کی جائے تو ان میں صفحے اول کے جو ہیرو ہیں ان میں سے جناب عمر بن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا نام بھی آتا ہے چہ جائے کہ اس بارے میں اختلاف ہے لیکن جو راجے بات محسوس ہوتی ہے یکم محرم الحرام کو اسی خلیفہ ثانی اسلامی ہیرو سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو فجر کی نماز میں 26 ذی الحجہ کو ان پہ حملہ کیا گیا اور حملہ جو ہے وہ انتہائی حساس جگہ پہ لگا اور خنجر جو ان کو لگایا گیا وہ بھی زہر میں ڈبویا گیا تھا اور یکم محرم الحرام کو سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ اپنے حال کے حقیقی سے جا ملے اور آج بھی یکم محرم الحرام ہے اسی مناسبت سے ہم میں سے ہر مسلمان کا یہ حق بنتا ہے کہ ہم اپنے اسلاف کی روایات کو بیان کریں ان کو سنیں ان کو سنائیں اپنے بچوں تک ان کو بتلائیں تاکہ صحابہ جیسی عظیم شخصیات ان سے ان کو تعارف حاصل ہو سکے
और उनकी सीरते तैयबा से वो रहनुमाई हासिल कर सके। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें सिराते मुस्तकीम पर गामजन फरमाए। सूरह नूर की 55 नंबर आयत है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वादा किया है अहले ईमान से कि ईमान ले आने के बाद अगर तुम भी नेक अमाल करना शुरू कर दो तो अल्लाह ताला तुम्हें भी जमीन के अंदर खिलाफत और अपना जानशीन नामजद फरमाएंगे। दुनिया के अंदर अल्लाह ताला तुम्हें इक्तदार नसीब फरमाएंगे। कमस्तखलफल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, जैसे तुमसे पहले तुम्हारे असलाफ को अल्लाह ताला ने अपना जानशीन बनाया, जमीन के अंदर उनको इक्तदार अल्लाह ताला ने नवाजा, इक्तदार सौंपा, तो अगर हम भी अपने असलाफ की रिवायात से दोषी इख्तियार ना करें और उनके नकुशे कुदसिया पर चलते रहें तो यकीनन आज भी दौर इंशाल्लाह हमारा दौर होगा। अल्लाह ताला हमें फहम व फरासत समझने की और कुरान और सुन्नत की तालीमात पर अमल प्यारा होने की तौफीक अता फरमाए। जनाब उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु खुलफाए राशिदीन में इनका शुमार होता है और खुलफाए राशिदीन में भी बड़ी बेमिसाल शख्सियत के तौर पर इनको जाना जाता है। सही बुखारी के अंदर 3698 नंबर रिवायत है, हत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत बयान करते हैं, कुन्ना फी ज़मन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ला नअदिलु बि अबी बकर अहदन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के जमाना मुबारक में हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के बाद सहाबा में से किसी को भी अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु पर फौकियत नहीं देते थे। हमारा ये जहन था, हमारी ये सोच थी कि नबी अलैहिस्सलाम के बाद, अल्लाह के अंबिया के बाद सबसे ज्यादा मुकाम जिस शख्सियत का है वो प्यारे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का है, सुम्मा उमर, और फिर हम दूसरे नंबर पे जनाब उमर का मुकाम समझते थे, सुम्मा उस्मान, फिर हम जनाब उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु का मुकाम समझते थे, और इसके बाद सुम्मा नतरुकु अस्हाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, फिर हम सहाबाए किराम के मुकाम और मर्तबे को उनके हाल पे छोड़ देते थे जो नबी अलैहिस्सलाम ने मजमूई एतबार से अपने सहाबा की शान बयान की, हम उनको हूबहू वैसे ही तस्लीम करते, किसी सिहाबी को किसी दूसरे सिहाबी पर फौकियत नहीं देते थे। लेकिन इन तीन सिहाबा के बारे में हमारा ये मानना था कि नबी अलैहिस्सलाम के बाद सबसे पहला नंबर अबू बकर सिद्दीक का है, दूसरा नंबर उमर फारूक का है और तीसरे नंबर पे जनाब उस्मान बिन अफान रिजवानुल्लाह तआला अलैहि अजमाइन का है, और दूसरा शरफ ये है कि ये उम्मत के बेहतरीन लोगों में से नबी अलैहिस्सलाम के सिहाबा होने के साथ साथ खुलफाए राशिदीन होने के साथ साथ उम्मत के बेहतरीन लोगों में इनका शुमार होता है। और सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु इस रिवायत को बयान करते हैं, मफहूम भी जाने और उसके साथ साथ इस रिवायत को बयान करने वाले जो रावी हैं वो जनाब अली रजी अल्लाह तआला अन्हु खुद हैं, तो इससे बहुत बड़ी दलील है उन लोगों के खिलाफ जो ये सोचते हैं कि नऊज बिल्ला सहाबाए किराम का आपस में इख्तलाफ था, जनाब अली रजी अल्लाह तआला अन्हु उनसे नफरत करते थे, या खुलफाए राशिदीन जो हैं वो जनाब अली से नफरत करते थे, माज अल्लाह सुन्ना माज अल्लाह, तो ये एक रिवायत है। जनाब अली रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि खैरुन नास बाद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अबू बकर व खैरुन नास बाद अबी बकर उमर, पूरी कायनात में से आदम अलैहि सलाम की तमाम ज़ुर्रियत में से सबसे बेहतरीन इंसान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने पैदा किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे बेहतरीन शख्सियत जनाब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की है और जनाब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के बाद सबसे ज्यादा आला और अरफा मुकाम रखने वाले उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु है।
यहाँ पर उन्होंने अपना नाम नहीं लिया, किसी और के बारे में कोई बात नहीं की। जो फजीलत और जो शरफ वो समझते थे वो उन्होंने अदल और इंसाफ के साथ बयान फरमा दिया। और जनाब अब्दुल्लाह इब्ने उमर एक और रिवायत बयान करते हैं, कुन्ना नतहदथु अला अहदी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। कोई शख्स इन रिवायात को सुन के ये इनकार कर सकता है कि ये तो वो बयान करने वालों की अपनी मनचाहियां हैं, जो उनके मुंह में आया उन्होंने बातें बना ली। लेकिन ये जो रिवायत है इससे नबी अलैहिस्सलाम ने ऊपर मोहर सबत कर दी है। सहाबी बयान करते हैं कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर मुबारक में बातें किया करते थे। क्या बातें थी? इन खैर हादिहिल उम्मती बादा नबीहा अबू बकर। इस उम्मत में नबी अलैहिस्सलाम के बाद बेहतरीन शख्सियत अबू बकर सिद्दीक है, सुम्मा उमर सुम्मा उस्मान, फिर जनाब उमर है, फिर सैयदना उस्मान रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन है। ये सहाबा आम अक्सर तौर पर ये बातें किया करते थे। فَيَبْلُغُ ذَلِكَ رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ فَلَا يُنْكِرُ। कई मरतबा नबी अलैहिस्सलाम तक ये बात पहुंची कि सिहाबा ऐसे बात करते हैं, सिहाबा ने ऐसे ऐसे मेयार कायम कर रखे हैं, सबसे ऊपर आपको रुतबा दिया है, आपके बाद अबू बकर रजी अल्लाह अनु को मुकाम दिया है, तीसरे मरहले पे उमर रजी अल्लाह तआला अनु, और चौथे नंबर पे जनाब उस्मान को मुकाम और मरतबा दिया है। नबी अलैहिस्सलाम ने सिहाबा की ये बातें सुन के कभी इस चीज से इनकार ही नहीं किया। तो अल्लाह के नबी जो भी हो, चाहे वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो या कोई और नबी हो, हर नबी की ये शान है जहां भी वो गैर शरी बात को देखे, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के खिलाफ बात को देखे, नबी अपनी आंखों से बुराई देकर खामोश नहीं रह सकते। तो अगर नबी अलैहिस्सलाम ने ये बातें जान के खामोशी इख्तियार की है, इसका मतलब ये है कि नबी अलैहिस्सलाम इस बात के मोतरिफ है कि ये वाकयता नहीं, इसी दर्जा बंदी के साथ अल्लाह ताला ने इनको मुकाम और मरतबे से नवाजा है। तीसरा शरफ प्यारे भाइयों ये है कि शेखैन जनाब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु और सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु वो पाक बाज हस्तियां हैं। तमाम सहाबाए किराम के साथ मोहब्बत करना हर मुसलमान के ईमान का लाजमी जुज है, लेकिन ये दो वो अजीम शख्सियात हैं कि इनके साथ बिलखसूस मोहब्बत करना हर मुसलमान के लिए शर्फ की बात है और हर मुसलमान के ईमान का लाजमी जुज गर्दाना गया है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बड़े ही लायक फायक शागिर्द इमाम मोहम्मद बिन सीरीन रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, मा अज़ुन्नु रजुलन यंतकिसु अबा बकर व उमर युहिब्बु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। आज तक मैंने कोई ऐसा हलाल का तुखम नहीं देखा जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत तो करता हो लेकिन अबू बकर और उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में तनकीस करता हो। जो भी कामिल मुसलमान है, जो भी हलाली तुखम है, वो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु और उमर फारूक रजी अल्लाह ताला से मोहब्बत करना अपने लिए इज्जत समझता है और अपने ईमान का हिस्सा समझता है। और जनाब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह ताला ने ये शरफ से नवाजा, दुनिया के अंदर अपने नबी के बेहतरीन यारों में इनका शुमार करार दिया। और जब जन्नत में जाएंगे तो जन्नत में तमाम बुजुर्गों के सरदार बना दिए जाएंगे। वो बुजुर्ग चाहे उम्मते मुहम्मदिया के हों, उनके दौर के बुजुर्ग हों, या उम्मते मुहम्मदिया से पहले जितनी उम्मते बीत चुकी हैं, तमाम उम्मतों के जितने बुजुर्ग फौत होंगे उनके अल्लाह ताला ने जो सरदार बनाए हैं ये दोनों शेखैन होंगे, सैयदना अली रजी अल्लाह ताला अन्हु। ये कमाल देखें कि इस रिवायत के रावी भी जनाबे अली हैं। सुनन इब्ने माजा के अंदर 100 नंबर पर यह रिवायत वाके है, अबू बकर व उमर सैयदा कुहूल अहलिल जन्ना। अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु जनाबे उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु जन्नत के बुजुर्गों के सरदार होंगे, मिनल अव्वलीन वल आखिरीन, पहले लोगों में से भी और क्यामत के दरो दीवार तक जितनी इंसानियत आएगी
तमाम बुजुर्गों के सरदार शेखैन होंगे, इल्लन नबीयीन अवल मुरसलीन, सिवाय अंबिया और रसूल की जमातों के उम्मतियों के शरफ के लिए बात यह है कि अल्लाह ताला ने उनका सरदार इन दोनों सिहाबा को बनाया है। और पांचवा शरफ यह है, नबी अलैहिस्सलाम ने मेराज की रात जब जन्नत की सैर फरमाई, वहां पर आपने एक बड़ा ही आलीशान और खूबसूरत महल देखा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बैन अना नाइमुन रायतुनी फिल जन्ना, मैं सोया हुआ था, हालते ख्वाब में जन्नत मुझे दिखलाई गई। फ़ाइज़ा मरातुन ततवद्दउ इला जानिबि कसर, अचानक मैं देखता हूं कि महल के एक जानिब एक कोने में एक औरत जो है वो वुजू कर रही है। फकुलतु लिमन हादल कसर, मैंने पूछा कि ये महल किसका है, बतलाया गया कि ये एक नौजवान का है, एक कुरैशी नौजवान का है। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरे दिल में खुशी पैदा हुई कि मैं भी कुरैशी हूं, मैं भी नौजवान हूं। फिर आपसे पूछा गया कि उसका नाम क्या है, आपने फरमाया कि उसका नाम क्या है। नबी अलैहिस्सलाम को जवाब दिया गया कि आपके खादमे खास और आपके यार जनाब उमर रजी अल्लाह तआला को अल्लाह तआला ने ये महल अता फरमाया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मैंने वो महल सुना और जनाब उमर के उस मुकाम और मर्तबे के बारे में मुझे मालूमात दी गई, फज़कर तो गैरता हूं, मुझे जनाब उमर की गैरत याद आ गई। मेरा दिल चाहा कि मैं अंदर जाऊं, महल के अंदर से सैर करूं, लेकिन मुझे उमर रजी अल्लाह तआला की दीनी गैरत याद आ गई। फवल्लैतु मुदबिरन, मैं वहां से ही वापस पलट आया। फबका उमर, उसी मजलिस में मेरे उमर मौजूद थे। जब ये बात सुनी जनाब उमर रजी अल्लाह तआला जारो की तार रोने लग गए और फरमाने लगे कि अलैका अगारु या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान जाए, ये उम्र आप पर कुर्बान जाए, क्या मैं आप पर भी गैरत खाऊंगा। तो ये शरफ अल्लाह ताला ने अता किया कि दुनिया के अंदर ही जन्नत में महल नबी अलैहिस्सलाम को दिखला दिया। और इनको सिर्फ सिहाबी होने का शरफ ही हासिल नहीं है, बल्कि इल्मी एतबार से भी अल्लाह ताला ने बड़ा बुलंद मुकाम से नवाजा है। जनाब अब्दुल्लाह इब्ने उमर बयान करते हैं, सही बुखारी में 3681 नंबर रिवायत है, आपने फरमाया कि बैना अना नाइमुन शरिबतु यानी लबन, मैं सोया हुआ था, मैंने ख्वाब की हालत में दूध नोश फरमाया। हत्ता अंदुरा इला रिजी, मैंने इतना दूध पिया कि दूध की तरी मैंने अपने पोरों पे, अपने नाखनों पे महसूस की, इसके बावजूद वो दूध का प्याला उससे खत्म ना हो सका। और फरमाया कि सुम्मा नावल्तु उमर, फिर मैंने वो दूध का प्याला सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले कर दिया और फिर उन्होंने उसको मुकम्मल खत्म फरमा दिया। सिहाबा फरमाते हैं कि फमा उवलता हूं या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, आप इस ख्वाब की ताबीर क्या फरमाते हैं, उस दूध के भरे हुए प्याले से क्या मुराद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल इल्म, उस दूध के प्याले से इल्म मुराद है कि अल्लाह ताला ने मुझे बहुत इल्म अता फरमाया और मेरे बाद बहुत सारा इल्म अल्लाह ताला ने उमर रजी अल्लाह तआला को भी अता फरमाया। तो इल्मी एतबार से भी अल्लाह ताला ने बड़े बुलंद मुकाम पे आपको फाइज कर रखा था। और नबी अलैहिस्सलाम के जरिए से अल्लाह ताला ने ये शरफ से भी नवाजा कि उमर रजी अल्लाह तआला जिंदा और जावेद मौजूद है, लेकिन दुनिया के अंदर जितनी शैतानी कुव्वतें और ताकतें अल्लाह ताला ने उन पर रोब और दबदबा जनाब उमर का पैदा फरमा दिया। नबी अलैहिस्सलाम अपने घर में मौजूद हैं, आपके पास कुरैशी खवातीन आ चुकी हैं, बाद रिवायात के मुताबिक उम्महातुल मुमिनीन अज़वाजे मुतहरात आई हैं और अपने अखराजात में नानो नफके में इजाफे के बारे में मुतालबात कर रही थी। जनाब उमर रजी अल्लाह तआला ने नबी अलैहिस्सलाम के पास हाजिर होने की इजाजत तलब की। जब खवातीन ने सुना कि ये आवाज तो जनाब उमर की है, फौरन वहां से उठी और जल्दी जल्दी एक पर्दे की ओट में जाके छुप गई। नबी अलैहिस्सलाम मुस्कुरा दिए, आपने फरमाया कि ईहन इब्न अल खत्ताब वल्लजी नफ्सी बियदिही मा लकियक अश शैतान,
سالكا فجا قط الا سلك فجا غير فجك. اے عمر رضی اللہ تعالی عنہ, آپ کو یہ شرف سے نوازا ہے, آپ جس راستے پہ چل رہے ہو اگر شیطان اس راستے پہ آ جائے اور شیطان آپ کو دیکھ لے کہ آگے سے عمر آ رہے ہیں, شیطان مارے خوف کے وہ راستہ بدل لیتا. تو شیطانی قوتوں پہ اللہ تعالیٰ نے آج تک شیطان اور اس کی ذریت پہ جناب عمر کے نام کا روبر دبدبہ رکھا ہے. وہ لوگ جو آج بھی حرمین کو جانتے ہیں, حرمین کی زیارت کے لیے جا چکے ہیں, عمرہ یا حج کر چکے ہیں, وہ آج بھی اس بات کے شاہد ہیں کہ جہاں باب عمر ہے وہاں سے شیطان کی ذریت داخل نہیں ہوتی. یہ آج بھی شرف اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے کہ جہاں پر عمر کا نام آ جاتا ہے وہاں سے سارے خناس بھاگ جاتے ہیں. اور آٹھواں شرف یہ ہے کہ جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام قبول کر لے آنے سے اللہ تعالیٰ نے اسلام اور اہل اسلام کو بہت غلبہ عطا فرمایا. صحیح بخاری کے اندر 3684 نمبر روایت ہے, جناب عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, ما زلنا عزتا منذ اسلم عمر, جس دن سے جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا ہے اس دن سے لے کر آج کے دن تک اللہ تعالیٰ نے اسلام اور اہل اسلام کو عزتوں اور بلندیوں سے ہی ہمکنار فرمایا ہے. اور یہی وجہ تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دفعہ خواب دیکھا تھا کہ میں سویا ہوا ہوں اور ایک باغ کو پانی دے رہا ہوں, میں نے اپنی استطاعت کے مطابق باغ کو پانی دیا. بعد میں جناب ابو بکر آ گئے, انہوں نے بھی اپنی استطاعت کے مطابق باغ کو پانی دیا. اس کے بعد جناب عمر تشریف لاتے ہیں اور انہوں نے بھی اپنی استطاعت کے مطابق باغ کو پانی دیا اور اتنا سیراب کر دیا کہ پانی جو ہے وہ باغ کی منڈیروں سے اوپر اڑنے لگا, باہر گرنے لگا. صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ اس خواب کی تعبیر کیا فرماتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو باغ کو پانی دینے والا معاملہ ہے وہ باغیچہ اسلام کا باغیچہ ہے, اور میں نے اپنی زندگی کے اندر جتنی اللہ نے توفیق دی اس میں محنت کی, اسلام پھلا پھولا. پھر ابو بکر کا دور آیا, اسلام پھلا, اور جب جناب عمر کا دور آیا اسلام دنیا کے آخری کناروں تک پہنچ گیا. 22 لاکھ مربع میل پہ حکومت کرنے والا آدھی دنیا کا حکمران جناب عمر کو اللہ تعالیٰ نے شرف عطا فرما دیا. اور اگر نبوت کا سلسلہ جاری رہتا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد آنے والے نبی کا نام جناب عمر ہوتا. اور یہ میری یا کسی اور کی بات نہیں ہے, یہ خود نبی آخر الزمان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرمان ہے. سنن ترمذی کے اندر روایت موجود ہے 3686 نمبر پر, جناب عقبہ بن عامر بیان کرتے ہیں کہ لو کان نبی بعدی لکان عمر بن الخطاب, میری امت کے لوگوں اگر میرے بعد کوئی نبی آنا ہوتا تو وہ جناب عمر بن خطاب ہوتے. اور 10ویں نمبر پہ غلبہ دین کی بشارت بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دور میں فرما دی. جناب ابو سعید خدری بیان کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بینا انا نائم رأیت الناس عریضوا علی وعلیہم قمص, خواب میں میں دیکھتا ہوں کہ کچھ لوگ میرے سامنے پیش کیے گئے اور لوگوں نے اپنے اپنے انداز میں قمیضیں پہنی ہوئی ہیں, کسی کی قمیض جو ہے وہ اس کے گھٹنوں تک جا رہی ہے, کسی کی ٹخنوں تک ہے اور کسی کی گھٹنوں سے اوپر ہے, کسی کی بہت کم ہے. اچانک میں دیکھتا ہوں کہ جناب عمر تشریف لاتے ہیں اور جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جو قمیض پہنی ہے وہ اتنا لمبا کرتا ہے کہ وہ زمین پر گھسیٹ رہا ہے اور اس کو اٹھا کے چل رہے ہیں. جب اس کی تعبیر پوچھی گئی تو فرمایا کہ اس کی تعبیر دین ہے. اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ دین اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمائیں گے اور دین کا غلبہ بھی ان کے دور خلافت میں اللہ تعالیٰ فرما دیں گے. پیارے بھائیو, جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک شرف یہ بھی حاصل ہے, جتنے بھی صحابہ آتے ہیں اپنی مرضی سے آئے ہیں, مرید بن کر آئے ہیں, اور پیارے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم شخصیت ہیں
जो मुरीद बाद में है मुराद पहले बनकर आए हैं, जिनको नबी अली सलातो सलाम ने न जाने तहज्जुद के वक्त दुआओं में अल्लाह से मांगा होगा। नबी अली सलातो सलाम की दुआओं का नतीजा है कि अल्लाह ताला ने जनाब उमर अता फरमा दी। आप मुझे बतलाएं कि नबी अली सलातो सलाम से ज्यादा किसी को अल्लाह ने मुकाम दिया है? नबी अली सलातो सलाम इस कायनात के सरताज हैं, अंबिया के इमाम अल्लाह ताला ने बनाया है। बिन मांगे अल्लाह ताला ने हर चीज बेहतरीन से बेहतर तर अता फरमाई है। कोई भी माड़ी चीज अल्लाह ताला ने अपने नबी को अता नहीं की। तो जो चीज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिड़गिड़ा कर दुआएं मांग मांग कर ली हो, क्या वो चीज जो है वो कमतर हो सकती है? आज के भौंकने वाले जैसे मर्दी भौंकते रहे, जनाब उमर रजी अल्लाह ताला उनकी शान में जर्रा भर भी तनकीस नहीं हो सकती। और ये सिर्फ नबी अलैहिस्सलातो वस्सलाम की दुआओं का नतीजा ही नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला की पसंद भी है। रिवायत के अल्फाज ये हैं, सुनन तिर्मिज़ी के अंदर 3681 नंबर रिवायत है, जनाब अब्दुल्लाह इब्ने उमर बयान करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाया करते थे, اللهم اعز الاسلام بحب هذين الرجلين اليك بابي جهل او بعمر بن الخطاب। اے اللہ دو نام میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں ان دونوں میں سے جو آپ کو پسندیدہ ہے, بحب اليك, اے اللہ جو آپ کو پسند ہے وہ مجھے عطا فرما دے। या अमर बिन हिशाम, जिसे अबू जहल के नाम से जाना जाता है, बड़ा दलेर आदमी था, या उमर बिन खताब, ये मुझे अता फरमा दे जो ए अल्लाह आपको पसंद है मुझे अता फरमा, और इस्लाम को इनकी जरिए से गलबा अता फरमा। फिर तारीख इंसानी ने देखा, बाद मुहद्दिसीन इस बारे में यह भी वादे करते हैं कि अल्लाह ताला ने दोनों के दिलों को देखा और देखा कि मानता जो है वो अबू जहल भी नहीं है और मानते जनाबे उमर भी नहीं है। जनाबे उमर इसलिए नहीं मानते कि इनके पास इल्म नहीं था, इनको शऊर नहीं था, और अबू जहल अपने तासुब और हठधर्मी की वजह से नहीं मानता था। हालांकि अबू जहल के साथ कई ऐसे वाकयात हो चुके थे, अगर वो इस्लाम लाना चाहता ला सकता था, उसके हाथों की कंकरियां बोल पड़ी और उसके सामने चांद दो टुकड़े होके नबी अलैहिस्सलातो वस्सलाम के कदमों के अंदर गिर पड़ा। अगर वह इन मोजज़ात से सबक हासिल करना चाहता सीख सकता था, इस्लाम ला सकता था, सिर्फ अपनी जिद और हठधर्मी की वजह से इस्लाम कबूल नहीं किया। अल्लाह ताला ने जनाब उमर रजी अल्लाह ताला की ला इल्मी को खत्म फरमाया, शरह सदर फरमा दिया, इल्म से नवाजा और नबी अलैहिस्सलातो वस्सलाम के कदमों में ला के बिठा दिया। अल्लाह ताला से दुआ है कि खालिक व मालिक हमें सिराते मुस्तकीम पर गामजन फरमाए और खुलफाए राशिदीन के सीरते तैयबा को समझ कर उन पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अकूल कौली हाजा अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम। ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। काबिले सद एहतराम सामईने गिरामी, आज अगर हम अपने माहौल का जायजा लें, हमारे आस पास हमारे मुआशरे में हर तरफ इल्हाद, फसाद, इर्तदाद और बेदीनी और लादीनी, ये हर तरफ इसका दौर दौरा है और हर तरफ सिहाबा के दुश्मन उनकी लगामें खोली गई हैं, दीन के दुश्मन आजाद फिरते हैं,
जिसके मुंह में जो जी आता है बकता चला जाता है, कोई ऐसे पगोड़ों को लगाम डालने वाला नहीं है। और कुफर दोस्ती आम है, इस्लाम पसंदी खत्म होती जा रही है, इस्लामी हमीयत और गैरत बहुत कम नजर आती है, बिलखसूस हमारे जो वडेरे हैं उनके अंदर तो ये चीज बिल्कुल खत्म होती नजर आ रही है। ऐसे हालात में हमें अल्लाह के हजूर दुआएं करनी चाहिए। अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। इलाहल आलमीन, जैसे उस वक्त कुफर शिरक के दौर में आपने अल्लाह के रसूल को जनाब उमर अता फरमाए, आज इस दौर के अंदर भी एक और उमर अता फरमा दे जो कुफर शिरक का जड़ से खात्मा कर दे, जो इल्हाद और फसाद और इर्तदाद की जड़ें काट के रख दे। और ये जितने भी फिरौन वक्त के बने बैठे अपने अपने महल्लात के अंदर बैठ के उनके पित्ते पानी हो रहे हो, थर थर कांप रहे हो, जब ये सुने कि आज भी एक उम्र पैदा हो चुका है, अगर आज भी हमने इस्लाम के खिलाफ कोई भी कदम उठाया, अपनी जुबान से इस्लाम के खिलाफ किसी किस्म की बकवास की, तो जनाब उमर जो है वो हमारी चमड़ी को उधेड़ के रख देगा। और यही वजह थी कि जनाब उमर रजी अल्लाह तआला के दौरे खिलाफत में इस्लाम मदीना से फैलता है और रूम और ईरान और फारस की सरहदों तक पहुंच जाता है, और वहां के अपने आप को सुपर पावर समझने वाले इस्लाम के खिलाफ बातें करते हुए हिचकिचाते हैं। आज इस्लाम के खिलाफ बहुत ज्यादा प्रोपेगंडे हो रहे हैं और उसकी सबसे बड़ी नालायकी हमारे वडेरे लोग हैं। अल्लाह ताला इनको हिदायत नसीब फरमा दे। और नबी अलैहिस्सलाम ये अल्फाज फरमाया करते थे कि इन्नल्लाह तआला जअल अलहक अला लिसान उमर व कल्बी। उमर वो शख्सियत है कि अल्लाह ताला ने उनकी जुबान पे और उनके कल्बे अतहर पर हक को जारी फरमा दिया है। अल्लाह ताला आज हमें भी ऐसा हुक्मरान नसीब फरमाए जो जनाब उमर रजी अल्लाह तआला जैसा ईमान रखने वाला हो, उन जैसी गैरत रखने वाला हो। अल्लाह ताला हमें कुरान और सुन्नत के मुताबिक अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जत।